कई बार देखा है पेरेंट्स आधी घंटे तक बर्पिंग करते रहते हैं और उसके बाद भी और प्रॉपर बर्प नहीं हो पाता है। तो आज हम बात करेंगे प्रॉपर बर्पिंग के बारे में। दो नई टेक्निक्स हम आपको बताएंगे बर्पिंग के बारे में। एक तो शोल्डर में फिगर ऑफ 8 की तरह से हम बर्पिंग कर सकते हैं, लाइक दिस। 8 फिगर ऑफ 8 की तरह से हम बर्पिंग कर सकते हैं। इससे 1 मिनट के अंदर बच्चे को डकार आ जाएगी। दूसरी चीज, अगर इससे नहीं आ रही है तो नीचे से ऊपर की तरफ हम धीरे धीरे उसको बर्पिंग करेंगे बच्चे को, और उसको 1 से 2 मिनट के अंदर डकार आ जाएगी। आधी घंटे तक आपको बराबर बच्चे को डकार दिलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डकार 1 से 2 मिनट में आ जाती है अगर प्रॉपर तरीके से बर्पिंग दी है। ये आप वीडियो आप अपने फ्रेंड्स और जो न्यू मदर्स है जिन्होंने पहली बार बच्चा पैदा किया है उन मदर्स को जरूर शेयर करिएगा, जिससे कि बर्पिंग में कई बार मदर्स आधी घंटे तक बैठी रहती है बच्चों को लेकर के, तो वो चेंज करके 2 से 3 मिनट में आपका काम हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।